हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करने जा रहे हैं एक्टिविटी नंबर 2.3 और ये एक्टिविटी बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। सो बच्चों आइए देखते हैं ये क्या है। सबसे पहले आप एक टेस्ट ट्यूब में एसिड लेते हैं, डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड, एंड उसमें ऐड करते हैं जिंक ग्रेन्यूल। जैसे ही जिंक ग्रेन्यूल ऐड होता है आप देख सकते हो वहां पर जिंक के सरफेस पे बबल्स दिखना स्टार्ट हो जाते हैं और जैसे ही इस बबल को पास करवाया जाता है सोप सॉल्यूशन से एंड बर्निंग कैंडल को उसके पास लेकर आते हैं तो वहां होता है पॉप साउंड। एंड पॉप साउंड इस बात को कंफर्म करता है कि जो गैस प्रोड्यूस हुई है वो हाइड्रोजन गैस है। सो रिएक्शन बन जाता है सल्फ्यूरिक एसिड, डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड प्लस जिंक मेटल, तो सॉल्ट बनेगा जिंक सल्फेट प्लस इसके साथ रिलीज होगा हाइड्रोजन गैस। पर एक एसिड है जो इस सारे रूल्स को तोड़ती है और वो है नाइट्रिक एसिड। स्टूडेंट जैसे ही आप जिंक ग्रेन्यूल को नाइट्रिक एसिड के साथ ऐड करते हो तो यहाँ सॉल्ट तो प्रोड्यूस होता है बट इसके साथ रिलीज होता है डिफरेंट नाइट्रोजन ऑक्साइड लाइक N2O, NO या फिर NO2 एंड साथ में रिलीज करता है ये वाटर। एक्चुअली जो आपका नाइट्रिक एसिड है वो एक स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, मतलब वो हाइड्रोजन में ऑक्सीजन का एडिशन करवा के वाटर का फॉर्मेशन करा देता है। फॉर मोर सच वीडियोस लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब योर ओन चैनल लर्न साइंस विद पल्लवी। थैंक यू।